मैंने रूम में चेक इन कर लिया और फ्रेश होके अभी निकले हैं। कारशेंग में एक बहुत ही फेमस टूरिस्ट प्लेस है, उसका नाम है डाउ हिल। सो अभी हम लोग जा रहे हैं डाउ हिल की तरफ। एंड थोड़ा सा रास्ता गड़बड़ हो गया। हमें जाना था लेफ्ट, हम चले गए राइट। कोई बात नहीं, लेफ्ट ही जाना है अभी। चलिए आगे करेक्ट रास्ता। सामने देखिए पूरा कारशेंग शहर दिख रहा होगा आपको, बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ से डाउ हिल करीबन 17 मिनट्स के आसपास दिखा रहे हैं। होटल मैंने थोड़ा सा कारशेंग के मेन टाउन से थोड़ा सा दूर लिया है, बहुत ज्यादा दूर नहीं है, जस्ट थोड़ा सा, क्योंकि मुझे थोड़ा सा पीसफुल जगह में चाहिए था। उतना टाउन के बीच में शोर शराबा में मुझे होटल नहीं चाहिए था, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा अंदर लिया है होटल, जो कि बहुत ही पीसफुल है। मैं आपको वो बाद में होटल का वीडियो दिखाऊंगा। और ये रास्ता देखिए डाउ हिल जाने का, बहुत ही सीनिक रास्ता होगा, आपको दिख ही रहा होगा ऑलरेडी। यहाँ पे कौन सा रास्ता सीनिक नहीं है, वही बड़ी बात है। यहाँ पे हर रास्ता सीनिक लग रहा है, हर रास्ता खूबसूरत है। देखते देखते वेदर चेंज हो गया, काफी फॉगी वेदर हो गया। और मैंने टाइम देखा गूगल में, तो डाउ हिल अराउंड 4:30 बजे शाम को बंद हो जाता है। सो अभी बहुत टाइम है, अभी 1:30 बज रहा है, हमारे पास काफी टाइम है, रिलैक्स होके जाएंगे। डाउ हिल जाने का रास्ता, डाउ हिल सीधा जाए। थैंक यू भैया।
यही सब इधर है, पता नहीं कितना अच्छा व्यू आ रहा होगा। यहाँ पे ऐसा ही होता है। मैं जब चेक इन किया होटल में तब काफ़ी सनी था, सनी वेदर था, और अभी देखिए नीचे का तो कुछ वैली दिख ही रहा है, टोटली फॉगी फॉगी हो गया।
इको पार्क। ऊपर ना सूर्य पहुंचने वाला है टाउनहिल इको पार्क। रास्ता तो वैसे ही है जैसे सोचते हैं। गाइस जस्ट जंगल का सन्नाटा देखो, एकदम डीप फॉरेस्ट में है ना, पाइन ट्रीज से भरा हुआ एकदम। जंगल ही जंगल है चारों तरफ, कोई नहीं है, मैं अकेला ही घूम रहा हूँ लगता है पूरे जंगल में। कहाँ जा रहा हूँ कुछ नहीं पता है, बस जा रहा हूँ।
मस्त लग रहा है। तो जो सन्नाटा देखो गाइस, मैंने स्कूटी बंद कर दिया है।